दोस्तों, क्या आपको भी लगता है कि किसी की याद करने पर ही हिचकी आती है? तो जी नहीं दोस्तों, दरअसल हिचकी पेट में मौजूद डायफ्राम के कॉन्ट्रैक्ट करने की वजह से आती है। डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होकर सांस लेने में मदद करता है। डायफ्राम के साथ वोकल कॉर्ड की ग्लोटिस मसल्स भी खुलती और बंद होती है। डायफ्राम, लंग्स और ग्लोटिस मसल्स तीनों के तीनों तालमेल के साथ काम करते हैं। अक्सर जल्दी जल्दी खाने और कार्बोनेटेड ड्रिंक लेने की वजह से डायफ्राम सही तरीके से काम नहीं कर पाता। डायफ्राम की वजह से ग्लोटिस मसल्स और डायफ्राम के बीच में तालमेल बिगड़ जाता है। डायफ्राम के नीचे मौजूद हमारा स्टमक फूल जाता है, जिससे कि डायफ्राम को गति करने के लिए स्पेस नहीं मिल पाती है। डायफ्राम और ग्लोटिस मसल्स का तालमेल बिगड़ने की वजह से सांस लेते वक्त ग्लोटिस मसल जल्दी जल्दी खुलती और बंद होती है, जिसकी वजह से हिकअप्स मतलब हिचकी का साउंड प्रोड्यूस होता है। जी हाँ दोस्तों, इसी तरह आती है हिचकी, ना कि हमें कोई याद करता है।